सी अब मैं आपको स्काई का व्यू दिखाती हूँ ऊपर से। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। बहुत टाइम से मैं कोई व्लॉग बना नहीं पाई, कुछ पर्सनल रीजंस की वजह से। तो आज मैंने सोचा कि आपको शिकागो का वेदर दिखाया जाए। यहाँ पे कल से बहुत स्नो हो रही है, स्नोफॉल हो रही है। शिकागो हैज़ रेज्ड वेदर एडवाइजरी। देयर इज़ ए स्नो स्टॉर्म एक्चुअली सिंस येस्टरडे। चलो आपको दिखाती हूँ। सी अब मैं आपको स्काई का व्यू दिखाती हूँ ऊपर से। देखिए फिर भी कुछ नहीं रुक रहा है, गाड़ियाँ जा रही हैं सब अपने अपने काम पे। लाइफ एज यूजुअल। देखिए कल से कंटिन्यूसली स्नो हो रही है और आज भी पूरा दिन ही ऐसे ही स्नो है। ऑल इज़ वाइट। Actually, winter and snow, both advisory are raised since yesterday and for today also. Heavy snow is there. Snow is falling like heavy rain. See? फिर भी यहाँ पे कोई लाइफ स्टॉप नहीं होती है। हर थोड़ी देर बाद यहाँ पे गाड़ी आती है और रोड्स को क्लीन करती है। रोड्स पे जितनी भी स्नो होती है वो सारी गाड़ियों द्वारा क्लियर की जाती है। और अभी थोड़ी देर पहले ही सारा रोड क्लियर किया था। अगेन इट्स वाइट। ये देखिए इस तरह से गाड़ी आती हैं, इसको विंटर सर्विस व्हीकल बोलते हैं। ये थोड़ी देर पहले आई थी तब मैंने क्लिप लिया था। वो देखिए वो पर्सन मैनुअली सेंटर में कर रहे हैं। अब ये गाड़ी उसको आगे इसके एक ब्लेड होता है, उसकी हेल्प से बॉटम से पिक करेगी स्नो को और साइड में थ्रो कर देगी, जिससे कि रोड क्लीन रहता है। ये हर 3-4 आवर्स के गैप के बाद गाड़ी आती है। एक गाड़ी वो खड़ी है, एक अभी क्लीन कर रही है, एक उस साइड खड़ी है लेफ़्ट साइड। इस तरह से मेंटेन रखते हैं रोड्स को।
ये देखिए स्कूल की बस, स्कूल भी वैसे ही ऑन रहते हैं, कोई स्कूल का ऑफ नहीं है, बच्चे स्कूल जाते हैं इतनी स्नो में भी। बसेस आई हुई हैं, अभी इवनिंग टाइम है, बच्चों को ड्रॉप करने के लिए स्कूल बस आई है। देखिए मैं आपको दिखाने के लिए बालकनी में आई थी और मैं भी स्नो से पूरी कवर होने वाली। टेम्परेचर इज ऑल्सो गोइंग डाउन। यहाँ पे खड़े मैं भी फ्रीज हो रही हूँ अब। एक्चुअली जिस दिन स्नो होती है उस दिन 0 से -1 तक टेम्परेचर जाता है, लेकिन आफ्टर स्नो टेम्परेचर विल goes -6 -10 लाइक दैट। हमारा भी ये फर्स्ट टाइम है शिकागो में, हम भी फर्स्ट टाइम ही देख रहे हैं ये स्नो, विंटर, स्नो फॉलिंग एंड ऑल। तो फर्स्ट टाइम तो बहुत अच्छा लग रहा है, बट नेक्स्ट वीक से आई थिंक टेम्परेचर विल बी go down by -25 and 23, so it will be very worst I think. Actually it's a snowstorm for today. Snow is continuously falling since last night. देखिए ऊपर से आ रही है कैसे। सो कैसा लगा आपको आज का व्लॉग, कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, सो दैट मैं फ्यूचर में भी आपसे व्लॉग्स एंड अच्छी वीडियोस, रिलीजियस वीडियोस, कुकिंग वीडियोस शेयर करती रहूँ। सो आज का व्लॉग हम यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।